तो ये वाली हिचकी मुझे बहुत ही कम आती है और सीरियसली काफ़ी टाइम बाद आई है, काफ़ी महीनों बाद। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप सब। तो आज की वीडियो स्पेशल है थोड़ी। रियल हिचकी की काफ़ी मतलब वो हो रहा था रिक्वेस्ट कि आप रियल हिचकी की वीडियो बनाइए, स्पाइसी फूड खाइए तो आपको हिचकी आ जाएगी। तो फाइनली मुझे हिचकी आती नहीं है और स्पाइसी फूड खा के तो बिल्कुल भी नहीं आती, मतलब आती ही नहीं मुझे, हिचकी बहुत कम आती। तो आज ऐसा हुआ है, पीछे चीकू जग गया मेरा बेटा, तो मतलब थोड़ी सी जल्दी बता देती हूँ। आज ऐसा हुआ है कि सुबह जब मैं ऑफ सो के उठी हूँ 6:30 पौने 7 बजे का अलार्म बजा था और उठते जैसे बैठी हूँ आँख भी नहीं खुली है मेरी मतलब आंखें भी नहीं खुली मेरी और दिमाग में मतलब क्या आया कि हाँ मैं वीडियो बना लेती हूँ फटाफट से। तो मतलब उठ के सीधा मैं फ़ोन लेके अलार्म बंद करने के लिए फ़ोन उठाया और मैं वो फ़ोन लेके सीधा वीडियो मैंने स्टार्ट कर दिया सुबह 6:30 पौने 7 बजे के आसपास। तो आप वीडियो को जरूर देखें, रियल हिचकी की वीडियो है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि ऐसे वीडियो शूट करना थोड़ा हुआ है, वरना थोड़ा ठीक ठाक होकर करते हैं। मतलब सुबह उठते ही मैंने सबसे पहले आज वीडियो ही बनाई है। तो प्लीज़ अपना प्यार बनाए रखें और वीडियो क्लास तक जरूर देखें। गाइस सबको गुड मॉर्निंग। मैं अभी सो के उठी हूँ और मुझे सुबह सुबह उठते ही हिचकी हो गई है स्टार्ट। तो ये वाली हिचकी मुझे बहुत ही कम आती है और सीरियसली बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही है कि हिचकी चैलेंज कीजिए, हिचकी मतलब हिचकी का वीडियो बनाइए। तो पता नहीं कैसे अपने आप ही उठ के, मतलब ये अलार्म ही बजाता, उठ के बैठी और मेरे को हिचकी आना स्टार्ट हो गई। तो मैंने स्टार्टिंग मतलब तो मम्मी उठते ही मैं वीडियो बनाने लगी, मेरे को फिर हिचकी नहीं आएगी मुझे, काफ़ी टाइम बाद आई है, काफ़ी महीनों बाद। तो मम्मी आवाज़ कैसी हो रही है और देखना अभी मुंह भी नहीं धोया, सीधा मैं कैमरा लेके आ गई खोल के ओए हाँ, ये देखो रियल हिचकी आ रही है सुबह सुबह। अभी देखो टाइम ना 7 बजे हुए हैं, मतलब पौने पौने 7 हो रहे हैं। तो मैंने कहा चलो रियल हिचकी आ रही है तो मैं वीडियो बना लेती हूँ। बाहर अभी मतलब सूरज वरज भी नहीं निकला है। आजा आ गई, मतलब पता नहीं कैसा अजीब सी आवाज़ आ रही है अंदर से गले में से आ रही है हाँ ये भी कुछ होता है, सुबह उठते ही बस पहले वीडियो बनाने लग गई हूँ क्योंकि हिचकी आ रही थी इसलिए आजा आजा आजा, ये एकदम से सारा अंदर हो जाता है। मतलब काफ़ी टाइम से एक रिक्वेस्ट है कि स्पाइसी फूड खाइए और हिचकी आ जाएगी आपको। नहीं आती मुझे हिचकी, आते तो नॉर्मल अपने आप ही आती है। तो ये काफ़ी टाइम बाद आई है, एक बार इससे पहले भी मैंने ये वीडियो बनाई थी तब आई थी अपने आप हिचकी। ऐसे मुझे उसको काफ़ी टाइम हो गया है उस वीडियो को, मतलब काफ़ी महीने हो गए। उसके बाद आज मेरे को नेचुरली उठ के बैठ के अलार्म भी बंद किया है मैंने, तो एकदम हिचकी आ गई है हिचकी आना स्टार्ट हो गई। मेरे दिमाग में आया पानी पी लूँ, मैंने नहीं पहले मैं वीडियो बना लेती हूँ थोड़ी सी रियल हिचकी की। अभी मुँह कुछ नहीं धुला है बस बताया ना आपको, अलार्म बज रहा था वो उठ के बंद करा और हिचकी आने लग गई है। अब आ रही है नहीं आ रही हाँ कौन बनाता है ऐसे वीडियो मैं बना रही हूँ, चलो आप लोगों के लिए, आप लोगों की रिक्वेस्ट पूरी हो जाएगी ये रियल हिचकी। ओके, तो प्लीज़ अच्छे लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलना, ठीक है। वरना इतनी जल्दी मैं उठ नहीं पाती हूँ, उठ के बैठती हूँ तो मतलब अलार्म बंद करती हूँ तो थोड़ी देर बैठ रहती हूँ, आँख नहीं खुलती जल्दी से। और हिचकी आई है, फ़ोन उठाया तुरंत आँख खुल गई, सब हो गया आज तो खोलना ही पड़ेगा, नहीं तो अजीब सा मतलब अंदर से गला अजीब सा हो रहा है कुछ।
भवी को उठाना है स्कूल के लिए, स्कूल भेजना है गुड़िया को मुझे अपनी। देखा रियल हिचकी आ रही है मेरे को। पानी पानी पी लूँ। वो तो लंबी करनी होती है वीडियो, मैं वीडियो ज़्यादा लंबी बनाऊंगी। सुबह सुबह तो स्कूल के लिए वेट होगा भवी के। चलो देखते हैं कितनी देर आती है ये। उधर अंदर जाऊंगी तो तुरंत देर हो रहा है। देखो अभी तो मैं तुरंत बाहर वाले रूम में आई हूँ। कितनी देर आएगी, बंद हो जाओ। ये कोई मतलब मैं जानबूझ के नहीं कर रही हूँ, जो है रियल वाली चीज़ है ये अजीब सी आवाज़ आ रही है गले से। चलो तो मैं पानी पी रही, थोड़ा मैं पानी गर्म कर लेती हूँ। एक मिनट लाइट ऑन करती हूँ मैं, ठीक है। सुबह सुबह मैं थोड़ा सा गर्म पानी पीती हूँ। कंटिन्यू आए जा रही है मुझे इसकी। गुड मॉर्निंग सबको, कैसे हो आप सब। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना प्लीज़, भूल मत जाना, ठीक है। पराठा बनाना है भाभी के लिए, तभी उसको उठा के लेके आती हूँ। आटा छान देती हूँ ऐसी थोड़ी। अभी भी इसकी आ रही है। बबी को उठा लिया, उधर पानी भी मैंने मतलब गर्म कर लिया है पीने के लिए। तो मैंने कहा चलो अभी आ ही रही है तो मैं क्यों ना अभी वीडियो बना ही लेती हूँ। और भाभी को उठ के थोड़ी देर बाहर आना होता है, तो इसलिए मैं बाहर आ गई हूँ। और ये देखिए सुबह सुबह बहुत अच्छा मौसम होता है इधर। घर के बाहर ही वो है पेड़ वगैरह इतने, तो इसकी आ जा रही है। चलो मैं ना पानी पीती हूँ अभी, ठीक है। तो इसके बाद देखते हैं बंद होती है नहीं होती है। ये हो गया। उठ जा भाभी, मम्मा वीडियो बना रही थी। मम्मी ठंड हो रही है, सुबह सुबह थोड़ी वाली ठंड होती है जो हमें सॉल ओढ़ना पड़ता है।
शायद अब बंद हो जाएगी इसकी, क्योंकि मेरी हो जाती है ऐसे बंद कभी कभी, मतलब आती बहुत कम है। आज आज आगे सुबह उठते ही तो मैंने वीडियो बना ली है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना प्लीज़, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि मुझे स्कूल भी भेजना है, पपी को तैयार करना है, तो इसलिए मैं ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं कर पाई। और वरना मैं कंटिन्यू होने देती जब तक मेरे को वीडियो, मतलब हो सकता था अगर दिन में होती तो मैं लाइव भी आ जाती, लाइव चैलेंज जो होता है हिचकी का वो करती। बट अभी मॉर्निंग टाइम है और टाइम सुबह सुबह इतना नहीं होता, तो इसलिए मैंने जो मेरे को इस टाइम मेरे दिमाग में आया कि फटाफट मैं वीडियो बना लेती हूँ, वो मैंने बना दी है आप लोगों के लिए। काफ़ी रिक्वेस्ट थी इस वीडियो की, तो रियल हिचकी की, मतलब कि हाँ स्पाइसी खाइए, तो हिचकी मुझे उससे नहीं आती है, आती तो नॉर्मली आती है अपने आप ही। ठीक है, अभी के लिए बाय बाय, गुड मॉर्निंग सबको।